नमस्कार मी दीप्ती घरडे मिशन महाराष्ट्र न्यूज मध्ये आपले स्वागत आहे पूर्व नागपूर विधानसभा मतदारसंघातून भाजपाचे कृष्णा खोपडे यांनी सलग चौथ्यांदा बाजी मारित आपला गड साबित राखला आज त्यांना शुभेच्छा देण्यासाठी कार्यकर्त्यांची व शुभचिंतकाची सकाळपासूनच रिंग लागली होती या डॉक्टर पंजाबराव देशमुख राष्ट्रीय शिक्षक परिषदेचे नागपूर विभागीय अध्यक्ष संजय निंबाळकर भाजपाचे नागपूर शहर मंत्री योगेर शाहू मुन्नालाल जैन यांच्यासह विविध संस्था संघटनेच्या पदाधिकारी सदस्य कार्यकर्त्यांनी शुभेच्छा दिल्या यावेळी कृष्णा खोपडे यांनी सांगितले की पूर्व नागपुरात आम्ही विकासाचे राजकारण केले मी केलेल्या के कामाची पावती सलंग चौथ्यांदा जनतेने मला दिली आहे पूर्व नागपुरात पहिल्यांदा मताधिक्यांचा विक्रम मोडला आहे हा विजय भाजपा आणि महायुतीने दिलेल्या विकासाच्या विजनला जनतेने पाठिंबा दिला असल्याचेही त्यांनी सांगितले के है। क्योंकि पूर्व नागपुर एक ऐसा विधानसभा क्षेत्र था कि कांग्रेस ने 50 साल पूर्व नागपुर में राज किया लेकिन अंधकार में छोड़ने का पाक किसी ने किया हमले कांग्रेस को नहीं किया पचास साल के अंदर ना कोई उन्होंने एक आधा प्रोजेक्ट लाया ना एक आधा कोई बड़ा काम पूर्व नागपुर में किया लेकिन सरकार आने के बाद सात सालों के अंदर पूर्व नागपुर का चेहरा मरा बदलने का काम हमारे सभी प्रमुखों ने मिलकर हमने किया और इसीलिए दो हजार चौबीस के चौबीस के विधानसभा के चुनाव में कोरोनागपुर की जनता ने फिर से एक बार पूर्व नागपुर के विकास के रूप में विकास काम के काम को देखते हुए उन्होंने मतलब आपन देखा वचननामे बदल पहला काम कौन करना आम्ही लोकांच्या समोर जनतेच्या समोर वचननामा घेऊन जातो मागच्या वेळेस जी वचननामा घेऊन गेलो होतो आता बी आम्ही वचननामा दिला आणि इतक्या मोठ्या प्रमाणात आम्ही प्रोजेक्ट या पूर्व नागपूरमध्ये आणलं आहे पूर्वज पूर्व नागपूरमध्ये अनेक प्रकारचे विकासाचे कामंसुद्धा आम्ही मोठ्या प्रमाणात केले आणि म्हणून लोकाला विश्वास आहे का कोण काम करू शकते तर भारतीय जनता पार्टीच काम करू शकते आणि येणाऱ्या काळामध्ये आपल्याला दिसेलच महाराष्ट्रामध्ये आता भाजपचे सरकार निश्चित स्वरूपात एक दोन दिवसात शपथ घेणार आहे आणि त्या माध्यमातून पूर्ण नागपूरच्या विकासाचा मॉडेल कसा ठरेल त्या दृष्टीकोनातून मी प्रयत्न करणार आहे इस बार आप चौथी बार जिते मंत्रिपदा निश्चित कोण शपथ चालते मंत्रिपद मंत्रीपद का विषय मेरा कभी रहा ना कभी रहेगा पार्टीने म्हणजे गडकरी मुझे मेरी भी ज्यादा बहुत दिया द्या और इसलिए पार्टी जो भी निर्णय लेती थी, उनके पीछे हम खड़े रहते हैं कल तो पार्टी ने बोला कि तू तो वार्ड का अध्यक्ष बन जा तो वार्ड का अध्यक्ष भी तो बनेंगे मंत्री पद बहुत बड़ी बात है आपको क्या लगता है लाड़की बहन योजना का आपको कितना फायदा हुआ है लाड़की बहन योजना का भी बड़े पैमाने पर फायदा हुआ है और इस चुनाव के अंदर जहाँ जहाँ मैं गया जहाँ जहाँ पदयात्रा हुई जहाँ जहाँ सफाई हुई महिलाओं का सौभाग बड़े पैमाने पर रहा और लड़की बहनों ने बहुत बड़े पैमाने पर सरकार किया जैन अभी जो चुनाव हुए है वो तो सोच भी नहीं सकते कि बीजेपी इस लेवल पर आ सकती है लेकिन बीजेपी के कार्य मोदी जी ने नितिन गडकरी जी ने और पूब नागपुर में खास कृष्णा भाव खोपड़े ने इतने काम किए हैं उसके बदौलत जनता ने उनको चुन के दिया हुआ है और आगे भी ये काम करते रहेंगे और जब जब ये चर्चा चली है कि कौन आता क्या आता है लेकिन जितनी सीटें बीजेपी ने लिया है ये ऐतिहासिक जीत है और इसके लिए मैं पूरे बीजेपी को अपने तरफ से धन्यवाद देता हूँ मैं मुन्नालाल जैन श्री श्रीमान कृष्णाजी खोपड़े का अभिनंदन करते हैं ये पहला एम है जो सिंगल कॉल पर जवाब देते हैं और आज तक का रिकॉर्ड एक कभी हारे नहीं हमेशा जीते चाहे वो कारपोरेटर का चुनाव हो और चाहे हमद हो हमेशा इन्होंने अपना बीजेपी का नाम बढ़ाया ऐसे व्यक्ति को मंत्री पद पर जरूर रहना चाहिए कि हम सबकी मांग धन्यवाद ये, ये बीजेपी की जो ऐतिहासिक जीत हुई है इसमें हमारे माननीय गडकरी साहब का माननीय अध्यक्ष महोदय का नाम नडा जी का और मोदी जी ने जो दौरा किया है और जो लाड़ली बहन योजना बीजेपी ने चलाई है इसका बहुत ही प्रभाव दिखा है और योगी जी ने जो नारा दिया था बटोगे तो कटोगे वह नारा काम आया सनातन सनातन समाज में एकता आई और वो पाँच परसेंट का कमाल आज महाराष्ट्र में देखने को मिल रहा है यही पूरा कमाल पूरे हिंदुस्तान में देखने को मिले कृष्णा भाऊ की चौथी बार जीत पे मैं अपनी ओर से अपने परिवार की ओर से श्री दिगंबर जैन समाज की ओर से उनको ढेर सारी बधाइयाँ देते हुए दे, श्री देवें जी से मांग करूँगा कि कृष्णा भाऊ खोपड़े जी को विशेष मंत्री पद का दर्जा देके के बड़ा मंत्री पद दिया जाए धन्यवाद